मासो रिले 8 ऑप्टो 4 मॉड्यूल से मिले, जिसे आपके सीएनसी कंट्रोलर को अधिक आउटपुट और अधिक नियंत्रण देने के लिए बनाया गया है। 8 रिले चैनलों और 4 ऑप्टो आइसोलेटेड आउटपुट के साथ ये आपके संवेदनशील सिग्नलों को सुरक्षित रूप से अलग रखता है, जबकि इसे सीधे DIN रेल पर माउंट किया जा सकता है और यह 24 वोल्ट की सिंगल सप्लाई से चलता है। चाहे वह स्पिंडल हो, कूलेंट हो, डस्ट एक्सट्रैक्शन हो या लाइटिंग, यह मॉड्यूल सब कुछ संभाल लेता है। मासो रिले 8 ऑप्टो 4 मॉड्यूल, अधिक आउटपुट, अधिक नियंत्रण।